हाँ जी गाइस, वेलकम टू द चैनल अगेन। आज इस वीडियो में आपको दिखाएंगे मारुति इग्निस बेस मॉडल सिग्मा मॉडल में मॉडिफिकेशंस। कुछ मॉडिफिकेशंस हैं। मॉडिफिकेशंस जैसे डैम्पिंग लगवाई है हमने 3.0 एम जो अच्छी थिकनेस वाली है, अनप्लग ब्रांड की है, मेड इन रशिया ब्रांड है। आपको इन्फिनिटी के स्पीकर्स दिखाएंगे। आपको कंपोनेंट स्पीकर फ्रंट में है और कोएक्सियल स्पीकर आपको बैक साइड में लगवाएंगे। चलिए आइए कुछ मॉडिफिकेशंस देखते हैं। हाँ जी, ऑटो पार्क ब्रांड के हम कपलर्स लगा रहे हैं। ये कंपनी है जो स्पेशली वायर्स बनाती है और कपलर्स बनाती है, और रिंग्स भी हम लगा रहे हैं। और डैम्पिंग शीट्स देखिए, अनप्लग ब्रांड की हैं, मेड इन रशिया ब्रांड है। ये मेड इन रशिया डैम्पिंग शीट्स हैं, बहुत अच्छी डैम्पिंग शीट है। तीन इसकी थिकनेस है, 3.0 थिकनेस है इसकी। सेफ्टी के लिए हमने लगाई है टॉर्क ब्रांड की सेंटर लॉकिंग। या आपने उसकी वायरिंग देख ली। TORQ टॉर्क ब्रांड की इसमें सेंटर लॉकिंग लगी है, आप देखिए। तो बेसिकली हमने आज इसमें 3-4 चीज़ें करवाई हैं। इसमें हमने करवाए हैं स्पीकर्स इंस्टॉल, फ्रंट में कंपोनेंट्स, पीछे कोएक्सियल। हमने इसमें करवाई है डैम्पिंग, हमने इसमें लगवाई है सेंटर लॉकिंग। और इसमें मैंने जो एंड्रॉयड लगाया है वो अपनी नेक्स्ट वीडियो भी बस वीडियो डाल दूंगा 2-4 दिनों में। एंड्रॉयड की वीडियो कंप्लीट वीडियो डालूंगा। हमने इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा भी इंस्टॉल करवाया है, मैं उसकी भी वीडियो डाल दूंगा। अभी ना थोड़ी देर में बारिश स्टार्ट हो रही थी तो इसलिए मैंने वो फाइनल कर नहीं पाया। अभी इसमें जो मैंने और मॉडिफिकेशंस करवाई हैं वो भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।